अरे पूरा आंगन में पानी भर चुका है, एक नाली भी नहीं है यार। अब पानी कैसे निकालूं? ब्रो, हम नाली पानी बहाओ। हाँ? पूरा आंगन खाली हो गया। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर अपना रसना बन चुका है। ओह, लेकिन पाइप नहीं है, अब किसमें पीऊं मैं? हाँ? इतना लंबा पाइप। आप भी सब्सक्राइब करके मेरे फैन बन जाओ।